हेलो गाइस, वेलकम बैक टू द चैनल। तो आज हम करने जा रहे हैं खून नहीं अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं इस लॉजिटेक के MX की S की। तो दिस इज़ बेसिकली अ ब्लूटूथ कीबोर्ड एंड आई हैव बॉट दिस फ्रॉम फ्लिपकार्ट फॉर अराउंड, बाकी इसका मैन्युफैक्चरिंग लेटेस्ट है क्योंकि ये लेटेस्ट लॉन्च हुआ है और हमें लेटेस्ट चीज़ें ही पसंद है। तो हम इस लेटेस्ट चीज़ की अनबॉक्सिंग अब शुरू करते हैं। सिंगल हैंडेड अनबॉक्सिंग है क्योंकि यार ट्राइपॉड नहीं मिल रहा मेरा। इसको खोलता हूँ फिर बनाता हूँ। तो गाइज सिंगल हैंडेड अनबॉक्सिंग पॉसिबल नहीं हो रही थी तो हमें ये कैमरा ऑफ करके करना पड़ा। बाकी अगेन वी हैव सम चैलेंज। ओके फाइनली यहाँ से हम इसको ओपन करेंगे। अरे हो जाए यार, तुमसे ना हो पाएगा। हमें तुम्हारे लक्षण बिल्कुल ठीक नहीं लग रहे। तो गाइज जैसे कि आप देख सकते हो यार, एक हाथ से अनबॉक्स करना बहुत मुश्किल है। तो हमने ट्राई किया कि हम इसको दो हाथ से ही करेंगे। तो अगर आप कर सकते हो तो वेल एंड गुड, अदरवाइज मत कीजिएगा। तो ये कुछ इन्फॉर्मेशन है जो काम की है स्विचिंग, क्योंकि ये 3 डिवाइस से कनेक्ट हो सकता है और इट इज़ अ ब्लूटूथ। हाँ, प्राइस के पे आ जाते हैं यार। ये मैंने ख़रीदा है 11,000 का, जो कि मैंने फेस्टिवल, जो अभी अमेज़ॉन का फेस्टिवल चल रहा है ना, उस पे लिया है। हमने इसको निकाल लिया है। बाकी आप ये भी देख सकते हैं, इसका एक जुड़वा भाई भी हमारे पास पड़ा है जो कि ये जेब्रॉनिक्स का है। दिस वन बिलोंग्स टू लॉजिटेक। ओके, तो ये थोड़ा इससे प्रीमियम है। अगर आप कीज़ भी प्रेस करेंगे तो यू कैन फील इट। इवन इसका साउंड भी गॉट इट। इसके साथ एक ये चीज़ भी मिलती है जो कि एक क्या बोलते हैं इसको, कनेक्टर बोलते हैं, जो आप यूज़ कर सकते हो इफ़ यू वांट टू कनेक्ट विथ योर लैपटॉप। अदरवाइज ब्लूटूथ से भी कनेक्ट हो जाता है। तो ये कुछ ऐसा दिखता है। यू कैन हैव अ लुक। इसमें नंबर की पैड्स भी हैं, प्लस सबसे ज़रूरी एंड वाला ये मुझे बहुत ज़रूरत रहती है। और बाकी ये मैकबुक प्लस विंडोज़ दोनों के लिए ये काम करता है। एज यू कैन सी, कमांड इज़ देयर, प्लस यू कैन सी स्टार्ट फॉर विंडोज़ में स्टार्ट होता है ना। तो ये ऐसा कुछ है। बाकी मेरे पास ये एक कॉम्पैक्ट है, जेब्रॉनिक्स का बजट कीबोर्ड है जो मैंने बाय किया था। इट कॉस्टेड मी अराउंड 1600 रुपीज़। अदरवाइज सेल में ये 1600 का पड़ा था, बट बाकी ये 2300 तक का इसका प्राइसिंग रहता है। तो अभी अगर आप ले सकते हो तो ले लो, क्योंकि अभी सेल चल रही है। तो फाइनली हमने ये डिच करके अब ये यूज़ करेंगे। अच्छा, इसका रिस्पांस बहुत अच्छा है, ब्लूटूथ में लैग नहीं करता है। बस यही है कि यार इसमें बैकलाइट नहीं है। मतलब मुझे कभी कभी रात में भी मैं काम करता हूँ, तो मुझे रात में कंप्यूटर पे काम करना होता है, तो रात में यार फिर लैंप जलाना पड़ता है, जो कि लैंप ज़्यादा लाइट प्रोड्यूस करता है। बाकी बैकलाइट वाला होता है तो ईजी रहता है। सो दैट इज़ वाई आई बॉट दिस वन। आप सोच रहे होंगे इतना महंगा पड़ा है ये, पर क्या वर्थ है वो मैं आपको इसका रिव्यू देके ही बताऊंगा। बट बाकी मुझे इसके जो क्वालिटी है ना यार, की प्रेस की, देखो मैटर करती हैं चीज़ें यार। अगर आप काम कर रहे हो, आपका कंप्यूटर पे ही काम है, तो आप चाहते होगे कि आपको अच्छे से अच्छी चीज़ मिले। तो आई थिंक दिस वन इज़ द बेस्ट। और एक एप्पल का भी आता है मैजिक कीबोर्ड, वो 14K का आता है, बट उसमें बैकलाइट नहीं होती। मतलब 14,000 में आपको बैकलाइट भी नहीं मिल रही है। प्लस उसका थोड़ा कीबोर्ड छोटा होता है। बाकी मेरे को डेस्कटॉप के लिए यूज़ करना है, सो आई थिंक इट वोंट मैटर। बाकी आप इसकी स्लिमनेस देख सकते हो कि कितना स्लिम है ये। यहाँ पे USB चार्जिंग प्लस ऑन एंड ऑफ का बटन आता है, और पीछे कुछ नहीं है। और ये थोड़ा सा इंक्लाइन रहता है ताकि आपका टाइपिंग एक्सपीरियंस थोड़ा अच्छा हो सके। बाकी तो इसका रिव्यू मैं आपको, कनेक्टिविटी इसकी कैसे करते हैं, क्या करते हैं, वो मैं बाद में दूंगा, बिकॉज दिस इज़ जस्ट अ अनबॉक्सिंग वीडियो। तो गाइस अब मैं आपको दिखाता हूँ इसकी बैकलाइट। तो ये कुछ ऐसे चमकती है, आप देख सकते हो
कि काफ़ी ब्राइट है और आई थिंक यू कैन एडजस्ट द ब्राइटनेस एज वेल। तो अब इसका फील लेते हैं और आपको बताते हैं, क्योंकि मैंने कमरे में पूरा अंधेरा कर दिया है और बाकी वो स्क्रीन की लाइट ही जल रही है। तो अब देखते हैं, इस पे काम करते हैं और फिर आपको बताते हैं कि ये आपके ख़रीदने लायक है या नहीं। सो इस वीडियो को करते हैं यहीं पे ख़त्म। थैंक यू गाइस। अगर आपको अच्छी लगी हो वीडियो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब, और अगर नहीं भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ कमेंट में बता दो कि क्या नहीं अच्छा लगा तो मैं थोड़ा और इम्प्रूव करूँगा।